हेलो फ्रेंड्स, सभी को गुड मॉर्निंग। आपके अपने यूट्यूब चैनल केबीएस स्टडी पर सभी लोग का स्वागत करता हूं। आज मैं पॉलिटी का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक लेकर आया हूं, शपथ एवं त्यागपत्र के बारे में, जो कि वनडे एग्जाम में यहां से बार बार रिपीट किए गए क्वेश्चन है। अगर आप एसएससी, रेलवे इन सभी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्लास, तो अंत तक बने रहिएगा इस क्लास में। सबसे पहले बात कर लेंगे राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है। तो राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश ही शपथ दिलाते हैं। त्यागपत्र किसको देते हैं? राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देते हैं। उपराष्ट्रपति